हमारा आज का फूड इन वाइल्ड एडवेंचर जो है वो कंक्लूड हुआ और आज हमने बनाया जनाब बड़ा ज़बरदस्त किस्म का प्लेटर। और ये जो प्लेटर है जनाब इसके अंदर बीफ और मटन और साथ में हमने बनाया मटन यखनी पुलाव। और अब हम इन खूनखार इंसानों को खिलाने जा रहे हैं और ये हमारे सारे दोस्त हैं जनाब। और पीछे का व्यू देखें जनाब, आप थोड़े व्यू को मैं तो कहता हूँ खाना खाते हैं। तो बॉयज फूड इन आवाज़ नहीं आई, फूड इन ये आवाज़ें बंद है जी। थैंक यू वेरी मच जनाब। So if you like our videos, subscribe the channel and share the videos with others, and inshallah we will also invite you. Allah Hafiz. Take care. Food in Wild. Zindabad. जाएगा